तो हेलो गाइस, डब्ल्यू ट्रेवल्स के फिर एक नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। दो फ्रेंड्स, आज हमारी गाड़ी के टैपिट में नॉइस आ रहा था, तो हम कंपनी में ना दिखा के बाहर मिस्त्री को दिखाएं, और दिखाने के बाद ये बता रहे हैं कि इसमें ऑयल कम है इसलिए टैपिट आवाज़ कर रहा है। तो हमारी गाड़ी में प्रॉपर मतलब जब गाड़ी स्टार्ट करिए तभी टैपिट नॉइस करना चालू करता है। जब गाड़ी हीट होती है तो और भी टैपिट नॉइस बढ़ जाती है। तो फिलहाल हम इसको चेक करा रहे, देखते हैं इसमें क्या दिक्कत हो सकती है, कहाँ कि इसमें आवाज़ आ रही है। तभी तो ये फिलहाल हमसे बता रहे हैं कि ऑयल इसमें कम है, और कंपनी तो रिकमेंड करती है 1 लीटर 800 ग्राम, बट ये हमसे बता रहे हैं कि 2 लीटर ऑयल इसमें पड़ना चाहिए कम से कम, क्योंकि ऑयल जल जाता है। तो इससे अच्छा कि आप 2 लीटर डलवाइए, कोई दिक्कत नहीं होगी उससे। तो अभी इसमें टॉपअप करवाएंगे ऑयल का, ऑयल 2 लीटर ही करवाएंगे। उसके बाद देखते हैं गाड़ी के इंजन का परफॉर्मेंस कुछ चेंज हुआ कि नहीं चेंज हुआ। तो पूरा वीडियो आपको दिखाते हैं, मेरे साथ ब्लॉग में बने रहिए। तो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ऑयल का गेज बताता है। इसमें 2 लाइन बने पड़े हैं, एक नीचे है एक ऊपर है। तो नीचे वाला है आपका कम से कम इससे नीचे नहीं होना चाहिए, ऊपर वाला मैक्सिमम उतना ऑयल होना ही चाहिए गाड़ी में। तो आप सुबह स्टार्ट करने के पहले ही फुल स्टैंड करके आप इसको देख लीजिए कि आपकी गाड़ी में ऑयल क्या बता रहा है। अगर आप कम है तो आप टॉपअप ज़रूर करवा लीजिए, क्योंकि कंपनी में जो ऑयल पड़ता है वो 1 लीटर 700 या 800 ग्राम डालते हैं लगभग। तो गाड़ी जब चलेगी तो भी कुछ जलता उलता है, तो उससे भी आपका आवाज़ चेंज होता है इंजन का। तो आप इस चीज़ को गौर करिएगा। तो इसका हम ऑयल निकलवा रहे हैं गाइस, ऑयल निकलवा के फिर देखते हैं इसमें ऑयल जो कम होगा उतना टॉपअप करा देंगे। और जो हमने फर्स्ट सर्विस करवाए थे वो 500 किलोमीटर पे करवाए थे, और 500 किलोमीटर के बाद अभी मेरी जो गाड़ी चली प्रेजेंट टाइम में 3700 किलोमीटर चली है। तो लगभग मेरी गाड़ी समथिंग मान चलो कि आप 3100 किलोमीटर लगभग मेरी गाड़ी चली है। तो 3100 किलोमीटर ऑयल तो चेंज नहीं कराएंगे, और कंपनी कहती है कि सेकेंड सर्विस जब होगी 5000 पे तब भी ऑयल चेंज नहीं होगा। तो जब सर्विस का डेट होगा 10,000 तक तो ही करवा दिए थे। तो लगभग मेरी गाड़ी 3100 चली है, तो 3100 किलोमीटर पे तो ऑयल चेंज करने का कोई मतलब ही नहीं होता है। तो देखते हैं ऑयल चेंज करने के बाद कुछ परफॉर्मेंस फ़र्क पड़ता है कि नहीं पड़ता है। और अभी ये निकाल के ऑयल चेक कर रहे हैं मेरी गाड़ी में कितना ऑयल था। तो हमें तो ज़्यादा कम नहीं कुछ दिखा, लगभग इन्होंने 250 ग्राम ऑयल डाले हैं, और ये बता रहे हैं कि इसमें ऑयल 2 लीटर पड़ता है। ये भी रॉयल एनफील्ड के ही वर्कर हैं, रॉयल एनफील्ड में काम करते थे, बट उन्होंने अपना अलग से शॉप बना के अब काम कर रहे हैं। तो देखते हैं इनके हिसाब से अगर हम ऑयल डलवाते हैं तो मेरी गाड़ी में कुछ फ़र्क पड़ता है अभी कि नहीं पड़ता है। वो भी आपको साउंड सुनाएंगे वीडियो में, आप भी बताइएगा कि कुछ फ़र्क पड़ा है कि नहीं पड़ा है। और हमें तो समझ में आ रहा है थोड़ा 19-20 का फ़र्क पड़ा, ज़्यादा नहीं पड़ा है। बट जब मेरी गाड़ी हीट होती तो हीट होने के बाद ज़्यादा इसमें नॉइस आता था। तो वो चीज़ जब चलाएंगे तब पता चलेगा। अभी तो फिलहाल ऐसे ही स्टार्ट करके देख लिया जाएगा कि क्या कुछ फ़र्क आया है कि नहीं आया है। और फ्रेंड्स, एक चीज़ और है, मेरी गाड़ी में गाड़ी हीट बहुत होती है। सिटी वगैरह में तो ज़्यादा हीट होती है, बाकी हाईवे पे चलते हैं तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं, फिर तो कोई परेशानी ही नहीं है, तब हीट ज़्यादा नहीं होती है। बट सिटी में बहुत हीट होती है। ये बता रहे हैं कि ऑयल से भी हो सकता है, और जो अगर ऑयल आप सही मात्रा में नहीं डलाएंगे तो गाड़ी ऑटोमेटिक हीट करेगी। तो चलिए ठीक है, चेक करते हैं। और फिलहाल अभी ऑयल टॉपअप कर रहे हैं मेरी गाड़ी में, और इन्होंने जो ऑयल टॉपअप किए हैं मैं बता दिए थे 250 ml ही ऑयल पड़ा मेरी गाड़ी में। ऑयल ऐसे तो मेरी गाड़ी में था 1 लीटर 700 ml था, तो 250 ml और डाल रहे हैं, तो मोटा 1 लीटर 900 ml हो गया आपका ऑयल पूरा टोटल। बता रहे थे 2 लीटर, बट हमने इतने डलवाए, और गाड़ी का गेज भी पूरा हो गया था। पहले तो खैर गेज में ऑयल कम दिखा रहा था, इन्होंने हमको दिखाए थे। हाँ, बट हम एक चीज़ आपको रिकमेंड करेंगे कि अगर पास मीटियोर है तो आप ऑयल 5000 किलोमीटर, हद से 5 से 6000 किलोमीटर में आप चेंज करा दीजिए। क्योंकि हमने अपनी गाड़ी की देखी कंडीशन, हमारी गाड़ी तो 3200 चली है, 3200 में ऑयल कंडीशन में ऑयल पतला हो गया था। तो अगर आप इसको 10,000 चलाएँगे तो क्या हाल होगा आपके इंजन का। तो हमारे हिसाब से तो आप 5000 में ही 6000 में चेंज कर दीजिए, वो बेटर रहेगा। 10,000 बहुत होता है।
कंपनी तो कह रही है कि 10,000 रुपया ऑयल चल। और अब आप मेरी गाड़ी के इंजन का साउंड सुन सकते हैं, मेरी गाड़ी के इंजन का साउंड कैसा है। थोड़ा कम। तो हमें तो पहले से कुछ कम समझ में आ रहा है, बट अभी भी इसमें ट्रैफिक की नॉइस है, तो इसके लिए हम कंपनी में फिर से दोबारा से दिखाएंगे और देखते हैं फिर वो आगे क्या करते हैं इसमें। तो इसी साथ उन्हें ब्लैक का एंड करते हैं गाइस। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। ओके, थैंक्स। और हाँ, अगर आपको आयल डलाना है तो आप कंपनी में भी डलवाइए, वो बेस्ट।